Good morning, students. I hope you're all fine. Have you enjoyed your weekend? Now take out your assistive box. Today we are going to do the unit number 2, keeping healthy. So take out your books and open page number 5 and page number 6. And first of all, write date and day on page number 6. Sorry, page number 5. Today is Monday, classwork, and the date is 8/6/2020. Okay, take out your pencils and underline the difficult words with me. I'm going to read this lesson. Unit 2, keeping healthy. Unit 2, keeping healthy. What are some of the things you need to be healthy? Food is necessary to keep us alive. Alive means zinda. Food gives us energy. Energy means takat. Takat. To work and play. Food helps us to grow. Grow means badhna, and to keep healthy. For good health, we must eat different types of food. Fruits and vegetables, meat, gosht, bread, milk and eggs are all good for our health. But we must not eat too much of only one type of food. It is important that everything we eat is clean, saaf, and hygienic means also saaf. Theek hai, saaf sutra. Hygienic. Okay, now come to page number 6. Keeping our body clean is also important. Brushing your teeth, taking a bath, and washing your hands before and after each meal are some of the things you can do to keep yourself clean. Keeping clean helps to kill germs that can cause sickness. Underline sickness. Sickness means bimar. Sickness means bimar. Bimar hona na bimari. Theek hai? Exercise and sports. Sports means khel vagara. Sports, khel. Have many advantages. Underline advantages. Okay. Advantages means faide. Advantages, faide. It makes our muscles strong and our body fit. Playing active games is a good way to exercise. Taking rest at the proper time is also very important for good health. Sleeping too much is bad. Similarly, too little rest is also bad. It is always better to go to bed early and get up early. There is an old saying. Saying means kahawat, yani kisi ki baat, kisi ne koi baat kahi hai. Early to bed, early to rise makes you healthy, wealthy and wise. Early to bed, early means jaldi, rise means utna, healthy means sehatman, wealthy means daulatman and wise means akalman. You must remember. Remember means yaad rakhe. That a healthy mind is usually found in a healthy body. If you want to study well, play well and enjoy your life, then it is important for you to keep your body healthy. You can keep yourself healthy by following the suggestions. Suggestions means mashware yani rai. Suggestions, underline suggestions, given in this lesson. Even healthy foods can be unhealthy if you eat too much of them. Germs means jarasim. Are tiny means bahut chote. Tiny means chote. Living things which cannot be seen without a special instrument. Some of them cause serious diseases. Diseases. Underline diseases means bimariyan. Diseases means bimariyan. Okay. आज हमारा चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इसका नाम क्या है, कीपिंग हेल्दी. कीपिंग हेल्दी मीन्स सेहतमंद आप कैसे रह सकते हैं. अगर मैं अपनी बात करूँ, ठीक है, तो सेहतमंद रहने के लिए सबसे पहले आपको क्या खाना पड़ेगा, अच्छा खाना. ठीक है, अगर आप सेहतमंद रहना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप कोई भी काम अच्छे से कर सकें, आप अच्छे से पढ़ सकें, आप कोई की गेम में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर सकें, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप क्या हों, हेल्दी, आपकी बॉडी फिट हो. ठीक है, तभी आप कोई काम अच्छे से कर सकते हैं. तो हेल्दी यानी सेहतमंद रहने के लिए सबसे ज़रूरी बातें क्या हैं. व्हाट आर सम ऑफ द थिंग्स यू नीड टू बी हेल्दी, यानी हेल्दी रहने के लिए किसी भी काम को अच्छे से करने के लिए क्या ज़रूरी है. देखें, सबसे पहले पिक्चर में क्या कर रहे हैं वो लोग,
ए बॉय है ही इज स्लीपिंग. स्लीपिंग मीन्स अगर आप रात के टाइम जल्दी सोएंगे और फिर सुबह जल्दी उठेंगे तो आप देखेंगे आप एक्टिव भी होंगे और फ्रेश भी होंगे. सेकेंडली ही इज टेकिंग अ बाथ. ठीक है, रोज़ाना नहाना, जिस तरह आजकल गर्मियाँ आ चुकी हैं. ठीक है, टीथ ब्रश करना, अपने हैंड वॉश करना. ड्यू टू कोरोना वायरस आपको बार बार कहा जाता है कि अपने हैंड्स वॉश करें. ठीक है, और अच्छा खाना खाना, हाइजीनिक मीन्स घर का खाना खाएं. ठीक है, आजकल तो वैसे भी सब कुछ बंद है बाहर. एंड गेम्स, ये सारी चीज़ें हैं, अगर आप ये करेंगे तो आपकी बॉडी क्या रहती है, हेल्दी. नंबर वन पे सबसे पहले आना है कि अगर आपने हेल्दी रहना है, इसके लिए सबसे पहले आपको क्या खाना पड़ेगा. खाना इसको हम करते हैं बॉक्स में, क्योंकि ये क्या है आपके लिए मेन चीज़, फूड. फूड किसी भी चीज़ को ज़िंदा रहने के लिए क्या है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी. फूड हमें, जब हम खाना खाते हैं हमें क्या मिलती है, एनर्जी. और जब भी आपको एनर्जी मिलेगी तो आप क्या कर सकते हैं, कोई भी काम कर सकते हैं, और आप क्या कर सकते हैं, खेल सकते हैं. ठीक है, अगर आपने सुबह देखें, अगर आप स्कूल आते हैं आपने नाश्ता नहीं किया होता तो आप डल फील करते हैं, आपसे कोई काम ठीक से नहीं होता. लेकिन अगर वही आप हेल्दी नाश्ता करेंगे, आप एक्टिव भी होंगे और कोई भी काम में अच्छे से पार्टिसिपेट कर सकते हैं. फॉर गुड हेल्थ, अच्छी सेहत के लिए हमने बात की है कि आपको डिफरेंट तरह के खाने खाने चाहिए. ये नहीं कि रोज़ाना आपको एक ही तरह का खाना खाना चाहिए, यानी रोज़ गोश्त, रोज़ चिकन, रोज़ वही चीज़ खानी चाहिए. नो, हमें डिफरेंट खाने खाने चाहिए. फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, आपको फ्रूट्स भी लेने चाहिए. ठीक है, वेजिटेबल्स, आपको एक ही वेजिटेबल नहीं, आपको डिफरेंट तरह की वेजिटेबल्स लेनी चाहिए. ठीक है, जैसे इसमें पोटैटो आ गया, शलजम, या डिफरेंट वेजिटेबल्स, मीट. ठीक है, ब्रेड आ गई, मिल्क एंड एग्स, ये सारी चीज़ें क्या हैं, आपकी बॉडी को सेहतमंद रखने के लिए बहुत ज़रूरी हैं. लेकिन अगर आप दिन में पूरा दिन आप एक ही चीज़ खाते रहें, ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर वो कहते हैं, अगर आप पूरा दिन ब्रेड, सुबह भी ब्रेड, दोपहर के टाइम भी ब्रेड खाएं, रात के टाइम भी ब्रेड खाएं, अगले दिन आप फिर ब्रेड करें, तो उन्होंने कहा ऐसा नहीं हो. ठीक है, अगर आप खा रहे हैं तो आप सारी चीज़ें मिक्स करके खाएं. ठीक है, जिसमें ब्रेड है तो उसके साथ एग ले लें, फिर रात के टाइम आप चिकन के साथ वेजिटेबल कर लें कोई. ठीक है, फ्रूट्स लाजमी खाएं, फिर आप मिल्क भी लें सोने से पहले, क्योंकि ये आप लोगों की क्या है, ग्रोइंग एज. इट इज़ इम्पॉर्टेंट दैट एवरी थिंग वी ईट इज़ क्लीन एंड हाइजेनिक. एक तो ये बात है कि आप रोज़ाना एक तरह का खाना ना खाएं, लेकिन अगर खाना, और दूसरी बात कि आपका जो खाना है वो बिल्कुल साफ़ सुथरा होना चाहिए. हाइजेनिक मीन्स अगर आप बाहर का खाना खाते हैं, ठीक है, तो आपको तो नहीं पता कि उनका हैंड वॉश थे या नहीं, और ठीक है, तो जितने भी जर्म्स हैं वो आपके खाने में आ जाते हैं, और जब आप वो खाना खाते हैं अनहेल्दी, तो आपका क्या होते हैं, आपके जर्म्स आपकी बॉडी में एंटर हो जाते हैं और आप क्या हो जाते हैं, बीमार. ओके, तो सबसे पहले हेल्दी रहने के लिए आपको क्या चाहिए, गुड फूड. सेकेंड आ जाता है बॉडी क्लीन. अगर आपकी बॉडी क्लीन रहेगी तब भी आप क्या रह सकते हैं, क्लीन हेल्दी. इसको भी मैंने क्या कर दिया, बॉक्स. यानी कीपिंग आवर बॉडी क्लीन इज़ इम्पॉर्टेंट. आपकी बॉडी को साफ रखना भी क्या है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी. अब बॉडी में क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं, सबसे पहले अपने क्या करें आप, टीथ ब्रश. आई नो आप लोग करते होंगे रोज़ाना, ठीक है. सेकेंडली उन्होंने कहा है टेक अ बाथ, यानी आप क्या लें, रोज़ाना नहाएं. ठीक है, एंड वॉश योर हैंड्स, और अपने हैंड्स को क्या करें, रोज़ाना वॉश करें. ठीक है, खाने से पहले हम देखा होगा स्कूल में भी आप लोगों की ब्रेक होती है, आप ब्रेक होने से पहले आप अपने क्या करते हैं, हैंड वॉश. ठीक है, खाने से पहले भी और खाने के बाद भी अगर आप चीज़ें ये सारी करेंगे तो आपकी बॉडी क्या रहेगी, साफ. इस तरह कोई जर्म्स आपकी बॉडी में, बॉडी साफ़ रहेगी तो कोई जर्म्स आपके पास नहीं आ सकेंगे. आप हैंड वॉश करते हैं, आपके हैंड में जितने भी जर्म्स होते हैं वो सारे क्या हो जाते हैं, किल. और जब जर्म्स किल हो जाएंगे, ठीक है, तो जो कि हमें हमारी बॉडी को बीमार करें, तो जब जर्म्स किल हो गए तो हमारी बॉडी भी बीमार नहीं रहेगी. डैट कैन कॉज सिकनेस. ठीक है, अगर आप अपनी बॉडी साफ रखते हैं तो इससे जर्म्स क्या होते हैं, किल. जर्म्स के किल होने, जर्म्स की वजह से क्या होती है, सिकनेस, यानी बीमारियाँ फैलती हैं. सेकेंड आ जाता है एक्सरसाइज एंड स्पोर्ट्स. आप लोगों ने देखा होगा हमारा स्पोर्ट्स वीक शुरू हुआ है. ठीक है, उसमें हमने आपको स्पोर्ट्स वीक में बहुत सारी गेम्स खिलवाई थी, जिसमें सैक रेस हो गया, टग ऑफ वॉर हो गया, स्पून रेस. ठीक है, ये सारी चीज़ें इनके लिए बहुत, जिस तरह आपके लिए पढ़ाई ज़रूरी है, इसी तरह आपके लिए क्या ज़रूरी है, गेम्स. उन्होंने कहा एक्सरसाइज मीन्स वर्जिश एंड स्पोर्ट्स मीन्स खेल. जितने भी खेल आप खेलते हैं, चाहे वो लूडो, हॉकी, कैरम, फुटबॉल, ये सारी आपके क्या हैं, इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं. एडवांटेजेस मींस फ़ायदे. पहली बात, आपकी बॉडी मूव करती है तो इससे हमारी मसल्स क्या होती हैं, स्ट्रांग. क्या होती है हमारी मसल्स, स्ट्रांग, और बॉडी क्या होती है, फिट. ठीक है,
अगर आप कोई भी अच्छी गेम्स खेलते हैं, ठीक है, प्लेइंग एक्टिव गेम्स, अगर आप गेम्स खेल रहे हैं, जिस तरह ये देखें सैक रेस में इनकी बॉडी मूव कर रही है, ठीक है, तो आप जब भी आप गेम्स खेलते हैं आपका माइंड क्या होता है, फ्रेश, और माइंड के फ्रेश होने की वजह से आपकी बॉडी भी क्या रहती है, हेल्दी, ठीक है। पहला हमने बॉडी क्लीन पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज और स्पोर्ट्स भी क्या है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी। अब आ जाते हैं रेस्ट। रेस्ट मीन्स आराम। आपने पढ़ाई भी कर ली, आपने गेम्स भी खेल ली, आपने टीवी भी देख लिया, अब आपको क्या करना होगा, रेस्ट यानी आराम करना होगा, ठीक है, क्योंकि पूरा दिन हम कोई काम नहीं कर, पूरा दिन हम काम करते रहें और रेस्ट ना करें तो हम भी क्या होना शुरू हो जाते हैं, बीमार। टेकिंग रेस्ट एट द प्रॉपर टाइम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर हेल्थ। उन्होंने कहा है आपको रेस्ट करना चाहिए और प्रॉपर टाइम पे करना चाहिए, ठीक है, इससे आपकी हेल्थ भी क्या रहती है, अच्छी। लेकिन ये नहीं कि रेस्ट कर रहे हैं तो रात को भी सो रहे हैं, दिन में भी आप सो रहे हैं, ठीक है, आपको एक टाइम दिया गया है उसमें आप सोएं, रात को जल्दी सोएं और सुबह जल्दी उठें, ठीक है। लेकिन ये नहीं कि आप ज़्यादा सोते रहें तो वो भी आपकी सेहत के लिए क्या है, अच्छा नहीं है, क्योंकि आप देखेंगे कि जब आप दिन में भी बहुत ज़्यादा सो लेते हैं तो आप उठते हैं तो आप बहुत लेज़ी फील करते हैं, आपसे कोई काम नहीं होता, ठीक है। सिमिलरली टू मच रेस्ट इज़ ऑल्सो बैड। इस तरह अगर आप बहुत ज़्यादा आराम करते रहें, सुबह उठें कोई काम ना करें, पूरा दिन रेस्ट जी हमारा चल रहा है, तो ये भी सही नहीं है। इट इज़ ऑलवेज बेटर टू गो टू बेड अर्ली। सबसे अच्छा तरीका क्या है कि आप रात को 8 या 9 बजे सोने के लिए चले जाएं, ठीक है, जब आपकी 9 to 10 hours आपका स्लीपिंग टाइम है, ठीक है, जब आप वो नींद पूरी कर लेते हैं तो आपकी बॉडी भी हेल्दी रहती है, आप फ्रेश रहते हैं, आप क्या रहते हैं, एक्टिव। किसी ने बहुत अच्छी बात क्या कही है, अर्ली टू बेड, अगर आप बेड पे क्या जाएं जल्दी सोने के लिए, अर्ली टू राइज, तो आप क्या करेंगे, सुबह जल्दी उठ सकेंगे। जब आप सुबह जल्दी उठेंगे आपकी नींद पूरी हो गई है तो आप क्या रहेंगे, हेल्दी मीन्स सेहतमंद रहेंगे, और जब आप हेल्दी रहेंगे कोई काम कर सकेंगे और पैसा कमा सकेंगे, तब आपके पास क्या आ जाती है, वेल्थी मीन्स दौलतमंद, आप कोई भी दौलत कमा सकते हैं, एंड वाइस मीन्स अक्लमंद रह सकते हैं, यानी आपका माइंड भी आपके साथ फ्रेश रहेगा अगर आप नींद अच्छी पूरी करेंगे, ठीक है। आप उन्होंने कहा है कि आप ये बात याद रखें कि सेहतमंद दिमाग किसके अंदर पाया जाता है, हेल्दी बॉडी, यानी आप अगर आपकी बॉडी हेल्दी रहेगी तो इसका मतलब है कि आपका माइंड भी क्या है, हेल्दी, ठीक है। अगर आप देखते हैं अगर आप बीमार होते हैं तो आपसे कोई काम करने का दिल नहीं चाह रहा होता, ठीक है, आप कहते हैं मेरा माइंड अभी फ्रेश नहीं है, ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि अगर माइंड फ्रेश है इसका मतलब बॉडी भी क्या है, आपकी हेल्दी। अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छा खेलें, ठीक है, आप कोई भी गेम में अच्छे से पार्टिसिपेट कर सकें, अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छा पढ़ें, ठीक है, और अपनी लाइफ को इंजॉय करें, इसके लिए ज़रूरी क्या है कि आपकी बॉडी क्या हो, हेल्दी। उन्होंने कहा है कि आप अपनी बॉडी को खुद से हेल्दी कैसे रख सकते हैं, जो कि आपको नीचे सजेशंस दी गई हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि अगर हेल्दी फूड भी अगर आप बहुत ज़्यादा खाएं, ठीक है, एक आपको चीज़ दी गई है, फॉर एग्जांपल चिकन है, ठीक है, वो आपसे कहा गया है कि जितनी आपको भूख लगी आप उतना ही खाएं, लेकिन अगर आप उससे ज़्यादा खाना शुरू कर दें, ठीक है, कि मैं ये आज ही सारा फिनिश कर लूँगा, तो ये भी क्या होता है आपके लिए अनहेल्दी बन सकता है, हेल्दी फूड भी जब आप उसे क्या करें, बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर दें। जर्म्स, दूसरी बात क्या आ जाती है, जर्म्स एक बहुत टाइनी लिविंग थिंग्स हैं, ठीक है, बहुत टाइनी हैं, बहुत छोटे हैं, जो कि आपको अपनी आईज से नहीं दिखते, ठीक है, आप उन्हें अपनी आंखों से नहीं देख सकते, लेकिन अगर वो आपके बॉडी में एंटर हों या आपको लेकिन इन जर्म्स की वजह से क्या हो सकती है, बहुत ज़्यादा बीमारियाँ फैल सकती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैंने हाथ किसी चीज़ को लगाया, ठीक है, और वही हाथ से मैं खाना शुरू कर दूँ, ठीक है, मेरे हाथ में तो जर्म्स हैं ना, वही खाना मैं खाऊंगी, मेरे जर्म्स मेरी बॉडी में एंटर होंगे और मैं क्या हो जाऊंगी फिर बीमार। डिजीजेस मीन्स बीमारियाँ भी फैलती हैं, ठीक है, पानी के ज़रिए आ सकता है या कुछ भी। सबसे पहले हमने पढ़ा कि कीपिंग हेल्दी मीन्स बॉडी हेल्दी कैसे रखनी है, आपको हमने पढ़ा सबसे पहले आपका फूड क्या होना चाहिए, हेल्दी, डिफरेंट तरह के फूड्स खाएं। सेकेंडली हमने कहा कि आप क्या करें अपनी बॉडी को क्लीन, बॉडी क्लीन करने के लिए टीथ ब्रश करें, हैंड वॉश करें और रोज़ाना बाथ लें। सेकेंडली दूसरी आपके पास क्या है कि आप लोग अच्छी अच्छी गेम्स खेलें, एक्सरसाइज करें, और आप लोग इससे आपकी मसल्स क्या होती हैं, स्ट्रॉन्ग। सेकेंडली ये सब काम करने के बाद आपको क्या चाहिए, प्रॉपर रेस्ट मीन्स आराम भी करें, ठीक है, ये नहीं कि इतना आराम करें कि आप लोग पूरा दिन ही कहें कि मैं रेस्ट कर रहा हूँ, नो, प्रॉपर टाइम पे। दूसरा, ठीक है, कि अगर आप हेल्दी फूड है वो भी आप बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर देंगे तो ये भी आपके लिए क्या है, अच्छी बात नहीं है, ठीक है। आई होप यू हैव अंडरस्टैंड दिस लेसन। ओके देन, अल्लाह हाफिज़।